हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसएससी कोचिंग सेंटर। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे रेलगाड़ी संबंधित प्रश्नों की। और देखिए, ट्रिक यहाँ पर लिखी हुई है। इन प्रश्नों के लिए जो ट्रिक लगेगी वो मैंने यहाँ पर पहले ही लिख दी है। तो ट्रिक है दोस्तों, आपकी सारी लंबाइयाँ, मतलब क्वेश्चन में जितनी भी आपको लंबाई दे रखी हो, 1 लंबाई हो, 2 लंबाई हो, 3 लंबाई हो, उन सभी लंबाइयों को आप यहाँ पर प्लस करके लिख लेना और उसे डिवाइड करना है दोस्तों समय से। समय आपको घंटे में दे रखा हो चाहे मिनट में दे रखा हो, आप उसे पहले समय को सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए, उसके बाद आप यहाँ पर लिख दीजिए। तो समय आपको यहाँ पर सेकंड में लिखना होगा और मल्टीप्लाई करना दोस्तों आपको 18/5 से, और बराबर में लिख देना चाल। जो भी आपको ट्रेन की स्पीड दे रखी होगी वो आपको यहाँ पर लिख देनी है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको एक कंडीशन और बता दूँ। आपको 18/5 से मल्टीप्लाई जब करना है जब आपका टाइम घंटे में दे रखा होगा, मतलब हावर में दे रखा होगा। यदि आपको सेकंड में टाइम यहाँ पर दे रखा है तो आप 18/5 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। यदि आपको टाइम यहाँ पर घंटे में हावर में दे रखा है तब आप 18/5 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन जो इसके आधार पर पूछे जाते हैं। क्वेश्चन है आपका, 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को पार करने में 10 सेकंड का समय लेती है, तो रेलगाड़ी की चाल क्या है। ठीक है दोस्तों, यदि आपको फॉर्मूला याद है तो आप इसे चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। मैं यहाँ पर एक बार फॉर्मूला फिर से लिख देता हूँ। आपको क्या करना है, सारी लंबाइयाँ लेनी है, सारी लंबाइयाँ लेनी है, जितनी भी लंबाई सब ले लीजिए और समय से कर दीजिए आप उसे डिवाइड। ठीक है दोस्तों, और समय आपको क्या लेना है, सेकंड में लेना है। ठीक है दोस्तों, समय आपको सेकंड में लेना है। मल्टीप्लाई करेंगे आप 18/5 से और बराबर में क्या लेंगे, चाल, मतलब स्पीड जो आपकी दे रखी होगी, स्पीड को आप ले लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए आप इस फॉर्मूले के अनुसार जो भी आपको वैल्यू दी गई है उसे पुट कर देंगे। मैंने आपको बताया था 18/5 से आपको मल्टीप्लाई जब करना है जब आपका टाइम आवर में दे रखा होगा, घंटे में दे रखा होगा। ठीक है दोस्तों, लेकिन आप यहाँ पर चेक करेंगे आपका जो आंसर है वो किस में दे रखा है। आपको जो ऑप्शन है वो मीटर पर सेकंड में दे रखे हैं, मतलब घंटे में नहीं दे रखे हैं, किलोमीटर पर आवर में नहीं दे रखे हैं। और आप क्वेश्चन में चेक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको चाल किलोमीटर पर आवर में नहीं दे रखी है, लेकिन आपको चाल पूछी गई है। ठीक है दोस्तों, आप देखिए सारी लंबाई कितनी दे रखी है, 120, तो आप 120 ले लीजिए। डिवाइड करना है समय से, समय कितना दे रखा है, सेकंड में दे रखा है पहले से ही, तो कन्वर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, 10 लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, तो 18/5 से हमें मल्टीप्लाई नहीं करना है क्योंकि आपको जो टाइम है वो किलोमीटर पर आवर में नहीं दिया गया है। यदि आपका टाइम किलोमीटर पर आवर में दिया गया हो क्वेश्चन में तो आप 18/5 से मल्टीप्लाई करेंगे। यदि आपके जो ऑप्शन हैं वो आपके किलोमीटर पर आवर में दे रखे होंगे तब आप 18/5 से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन आपके जो आंसर है वो भी किलोमीटर पर आवर में नहीं है तो आप 18/5 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या पूछी गई है, चाल आपको पूछी गई है। तो चाल क्वेश्चन में नहीं दी गई है तो चाल बराबर क्या लिख देंगे, आप एक्स मान लेंगे। चाल की जगह क्या मान लेंगे, आप एक्स मान लेंगे, क्योंकि चाल आपको निकालनी है। आप देखिए 10 से इसे आप डिवाइड कर देंगे, कितनी बारी चला जाएगा, 10 चला जाएगा, 10 ढाई 100 होता है, 10 ढाई 100 होता है, और 2 बारी 20 चला जाएगा तो ये चला जाएगा दोस्तों आपका 12 बारी। ठीक है दोस्तों, ये चला कितनी बार चला जाएगा, 12 बारी। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 12 बराबर एक्स, तो एक्स बराबर कितना निकल के आया है, 12। ठीक है दोस्तों, आपका आंसर क्या हो जाएगा, 12 मीटर पर सेकेंड। सिंपल सा है, बहुत ही आसान ट्रिक है। आप चुटकियों में सोल्व कर, 1 0 से 1 0 काट दीजिए, कितना बचेगा, 12 बचेगा। मैं ऐसे भी बता सकता था लेकिन मैंने पूरा आपको काट के बताया है। तो एक्स बराबर कितना निकल के आया, 12। तो आपकी चाल कितनी निकल के आई है, आपको चाल निकालनी थी, चाल कितनी निकल के आई है, 12 मीटर पर सेकेंड। आपको 18/5 का कुछ भी नहीं करना जब आपको मीटर पर सेकेंड में दिया हो, लेकिन जब किलोमीटर पर सेकंड में दिया है तो 18/5 से आपको मल्टीप्लाई करना है। वो हम आगे क्वेश्चन में समझ लेंगे। तो ये क्वेश्चन दोस्तों यदि आपकी समझ में पूरी तरीके से आ गया है तो एक लाइक कर दीजिए। यदि समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी 36 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है, यह 3 मिनट में कितने मीटर चलेगी। और यह हैं दोस्तों आपके 4 ऑप्शन। देखिए आपको क्वेश्चन में वो दे रखे चाल, तो किस में दे रखी है, किलोमीटर पर आवर में दे रखी है, तो इसका मतलब 18/5 से मल्टीप्लाई होगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं देखिए आपको एक बार फिर से आपकी ट्रिक लिख देता हूँ, सारी लंबाइयाँ, ताकि आपको याद हो जाए, आपको जो ट्रिक है वो याद हो जाए। और आपको समय से क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है। और समय आपको क्या रखना है दोस्तों, सेकेंड में आपको समय रखना है। और आपको देखिए मल्टीप्लाई करना है 18/5 से, और बराबर में क्या लेना है दोस्तों, आपको चाल जो आपकी स्पीड है। अब देखिए लंबाई इसमें दे रखी है, क्वेश्चन में लंबाई नहीं दे रखी है, तो लंबाई की जगह क्या ले लेंगे आप, लंबाई की जगह एक्स मान लीजिए। लंबाई आपको नहीं दे रखी है तो एक्स ले लीजिए। समय कितना दे रखा है, 3 मिनट का समय दे रखा है, लेकिन हमें समय सेकंड में लिखना है। तो 3 मिनट कितना हो जाएगा, 60 का मल्टीप्लाई 3 से कर दीजिए, कितना हो जाएगा 180, तो 180 सेकंड हो जाएगा।
ठीक है दोस्तों। अब देखिए मल्टीप्लाई आपको कितनी करना है, 18/5 से। हमने अभी पिछला क्वेश्चन देखा था पहले वाला, उसमें 18/5 से मल्टीप्लाई इसलिए नहीं किया था क्योंकि आपका जो चाल है वो किलोमीटर पर आवर में नहीं दे रखी है। ठीक है दोस्तों, जब आपकी चाल किलोमीटर पर आवर में दी जाएगी तब आपको 18/5 से मल्टीप्लाई करना है। किलोमीटर पर आवर में चाल नहीं दी जाएगी तो आपको इतना मिस कर देना है, इससे आप यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है दोस्तों, आपको ऑप्शन भी चेक करना है। यदि आपको ऑप्शन में किलोमीटर पर आवर दिया गया है तब भी आप 18/5 से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि आपका ऑप्शन में किलोमीटर पर आवर में दिया गया है। आपका आंसर किस में आएगा, किलोमीटर पर आवर में आएगा। आपको 18/5 से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है दोस्तों, देखिए इतना समझ में आ गया होगा। तो किलोमीटर पर आवर में चाल दी गई है तो 18/5 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। कर दिया सिंपल। बराबर में क्या लिखना है आपको, चाल। चाल कितनी दी रही है, चाल दी गई आपको 36 किलोमीटर पर आवर की, तो आप यहाँ पर 36 लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसे करना बहुत आसान है। देखिए 18 से इसे काट दीजिए, 2 बारी चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, 18 से इसे काट देंगे 2 बारी चला जाएगा, क्योंकि ये एक दूसरे के इक्वल में है तो ये कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए 5 का मल्टीप्लाई कर दीजिए 2 से। 5 का मल्टीप्लाई कर दीजिए 2 से, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 5 दूनी 10 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, कितना हो गया, 5 दूनी 10 हो गया। अब देखिए कितना बचा, ये बचा दोस्तों आपके पास x बटे में 180 बराबर में कितना बचा, ये 10 बचा बराबर में। इसके नीचे क्या मान लेंगे दोस्तों, 1 मान लेंगे। इसके नीचे हम 1 मान लेंगे। अब देखिए इसका क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो 1 का x में होगा, ये हो जाएगा दोस्तों आपका x बराबर में 10 का 180 से मल्टीप्लाई होगा। तो 180 एकम 180, एक जीरो बढ़ जाएगा, मतलब ये हो जाएगा आपका 1800। तो देखिए यही क्या हो गया, आपका आंसर हो गया। तो 1800 मीटर, यही क्या हो गया दोस्तों आपका आंसर। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर मैच कर रहा है। पूछा गया कितने मीटर चलेगी, तो 1800 मीटर चलेगी। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये वाली कंडीशन जिनको नहीं आती है वो मैं समझा देता हूँ। 18 के देखिए 18 के बराबर में 36 है, तो ये बराबर में जो संख्या होती है वो कट जाती है। ठीक है दोस्तों, 18 के बराबर जो संख्या है वो कट जाती है। अब देखिए 18, इसके नीचे हम कैसे कर सकते हैं, इसके नीचे हम 1 भी मान लेते हैं, इसके नीचे 1 मान लेते हैं। तो इसका क्या हो जाता है दोस्तों, देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता कि नहीं हो जाता, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाता। तो क्रॉस मल्टीप्लाई में 1 का मल्टीप्लाई 18 से कितना हो जाता है, ये हो जाता है दोस्तों 18। और 5 का मल्टीप्लाई 36 से करते तो ये हो जाता है दोस्तों 180 हो जाता कि नहीं हो जाता, ये हो जाता दोस्तों आपका 180 हो जाता। बराबर में आ जाता, फिर 18 से 180 को काटते तो 18 ढाई 180 होता है। फिर भी आपका कितनी बारी कटता, 10 बारी कटता। ठीक है दोस्तों, फिर भी 10 बारी करता, तो आपका यहाँ पर पहले से 10 आ चुका है। इस तरह से कर रहे, तो आप क्वेश्चन को इस तरह से ना करके आप बराबर में डायरेक्ट काट दीजिए और जो संख्या आपकी यहाँ पर आएगी इसका से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद 10 आया, यहाँ पर भी आपका पूरा सॉल्व करने के बाद 10 आया है। तो ये कंडीशन जब आपकी बनती है तो आप डायरेक्ट सॉल्व कर दीजिए 18 के बराबर में। इस तरह से नीचे 1 मान के पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपकी तरफ समझ में बहुत अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक रेलगाड़ी 125 मीटर लंबी है। यदि रेलवे लाइन के किनारे लगे किसी पेड़ को यह रेलगाड़ी 30 सेकंड में पार कर जाती है तो रेलगाड़ी की चाल क्या है, ये आपसे पूछा गया है। और तो आप ऑप्शन चेक करेंगे तो ऑप्शन में आपको किलोमीटर पर आवर में दिया गया है। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, आपको 18/5 से मल्टीप्लाई करना होगा। देखिए आपको लंबाई, अब मैं यहाँ पर फॉर्मूला नहीं लिखूंगा, ट्रिक नहीं लिखूंगा, अब ट्रिक आपको याद होगी। अब मैं इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करता हूँ। लंबाई कितनी देगी, 125 मीटर, तो आप यहाँ पर 125 लिख दीजिए। डिवाइड में क्या करना है, आपको समय करना है। तो समय कितना दे रखा है, 30 सेकंड। तो समय पहले से ही सेकंड में दे रखा है तो ऐसे कन्वर्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, 30 लिख लेंगे। मल्टीप्लाई कितने से करना है, 18/5 से करना है, क्योंकि ये देखिए आपको क्वेश्चन में जो चाल है वो नहीं दी गई है, लेकिन आप ऑप्शन चेक करेंगे तो किलोमीटर पर आवर में दी गई है। तो इसका मतलब 18/5 से मल्टीप्लाई करेंगे। बराबर में कितना क्या करना है आपको, चाल। तो चाल आपको नहीं दी गई है तो चाल नहीं दी, चाल आपको निकालने, उसकी जगह क्या मान लेंगे, एक्स रख लेंगे। ठीक है दोस्तों, एक्स रख लिया। अब देखिए इसे कर लीजिए, 2 से काट देंगे 9 बारी कट जाएगा, 2 से काटेंगे तो 15 बारी कट जाएगा, 3 से काटेंगे 3 बारी कट जाएगा, 3 से काटेंगे तो 5 बारी कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब 5 से आप इसे काट देंगे 125 को, तो 5 से अब 125 को काटेंगे तो 25 बारी कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब इस 5 से इस 25 को काट देंगे तो 5 बारी कट जाएगा। और 5 बचा और 3 बचा, तो 5 का और 3 का हो जाएगा मल्टीप्लाई, कितना हो जाएगा, 5 दिया 15 हो जाएगा बराबर x। तो x बराबर कितना निकल के आया आपका, 15। तो देखिए कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, 15 किलोमीटर पर आवर। तो आपकी जो चाल रहेगी रेलगाड़ी की वो क्या रहेगी, 15 किलोमीटर पर आवर की आपकी चाल रहेगी। दोस्तों अब आपकी समझ में ये ट्रिक बहुत अच्छे तरीके से आ गई होगी। यदि आप हमारे वीडियो को पूरा देख रहे हैं तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ गए होंगे और आपको ट्रिक भी याद होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, उस पुल की लंबाई ज्ञात कीजिए जिससे 130 मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर पर आवर की चाल से 30 सेकंड में पार कर लेती है। ठीक है दोस्तों, देखिए किलोमीटर पर आवर में चाल दी गई है, इसका मतलब 18/5 से मल्टीप्लाई होगा। देखिए इसमें आपको दो लंबाई दे रखी है, उस पुल की लंबाई हमें ज्ञात करनी है और एक रेलगाड़ी की लंबाई 130 मीटर दे रखी है। ठीक है दोस्तों, तो हमारी जो उस पुल की लंबाई है उसे क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे। लंबाई नहीं दे रखी है तो उसकी जगह एक्स मान लेंगे। और जो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी दे रखी है, 130 दे रखी है, तो इसे प्लस करके लिखेंगे। ये मैं पहले ही बता चुका हूँ। और आपको समय से क्या करना है, डिवाइड करना। तो समय क्या दे रखा है आपका, समय दे रखा है 30 सेकेंड। तो 30 से कर दीजिए डिवाइड, पहले से सेकंड में दे रखा है। यदि सेकंड में नहीं होता तो हम उसे सेकंड में कन्वर्ट करके उसके बाद लिखते थे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए मल्टीप्लाई कितने से करना है, 18/5 से करना है आपको मल्टीप्लाई। और बराबर में क्या लेनी है, चाल। चाल कितनी दे रखी है आपको, 45 किलोमीटर पर आवर की। 45 किलोमीटर चाल देंगे, 45 लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसे कैसे सॉल्व करना है। दूसरे से काट देंगे, 2 से कट जाएगा 9 बारी, और 2 से काटेंगे, 2 से कट जाएगा 15 बारी। अब देखिए 9 के बराबर में कितना दे रखा है, 45 दे रखा है, तो 9 से ये कट जाएगा, 9 पंजे 45, बराबर में कट जाता है, हम पहले बता चुके हैं। तो 9 के बराबर 45 से कट जाएगा 5 बारी। अब देखिए आपके पास कितना बचा है, यहाँ नीचे लिख लेते हैं, x प्लस 130 बटे में कितना बचेगा, 15 का 5 से क्या हो जाएगा दोस्तों, मल्टीप्लाई हो जाएगा नीचे। तो 15 पंजे कितना हो जाएगा, 75 हो जाएगा। 15 पंजे 75 हो जाएगा। और बराबर में कितना बचेगा दोस्तों आपके पास, बराबर में बचेगा ये 5, 18 ये बचेगा। 9 से 45 5 बारी कट गया, बराबर में कितना बचेगा, 5। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसके नीचे 1 मान लेंगे तो इसका इसमें पूरे मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसका इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसका जब इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों x प्लस 130 बराबर में क्या हो जाएगा, 75 का 5 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका दोस्तों 375 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये प्लस का 130 है, इधर बराबर में जाके कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा 375 में से। इधर प्लस का है तो इधर माइनस का हो जाएगा। तो x बराबर 375 माइनस 130 हो जाएगा, पक्षांतर हो जाएगा, 130 हो जाएगा। तो x बराबर आपके पास कितना बचेगा, 375 में से 130 को माइनस कर देंगे, ये बचेगा 245 मीटर। क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। आपका आंसर कितना हो गया, x बराबर कितना निकल गया है, 245 मीटर। देखिए जब आप इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, दो लंबाई आपको दे रखी है, एक लंबाई उसमें से निकालनी है, तो वो लंबाई आपने x मान ली। दूसरी लंबाई दे रखी है, प्लस करके लिखना है, टाइम देना है। तो ये पूरा दोस्तों कंसेप्ट आपकी समझ में आ गया है, क्या करना है। जब यहाँ पर आएंगे, देखिए बराबर के बाद में संख्या कट जाती है बराबर में, और नीचे नीचे मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई हो जाता है। ठीक है दोस्तों, जब 15 का 5 से मल्टीप्लाई किया 75, और बराबर में जब होती है तो वो कट जाती है। ठीक है, और यहाँ पर हमने क्या किया है, पक्षांतर किया है, तो ये पक्षांतर भी आपकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक 260 मीटर लंबी रेलगाड़ी 120 मीटर लंबे पुल से 19 सेकंड में गुजर जाती है, तो रेलगाड़ी की गति क्या होगी। देखिए इस क्वेश्चन में आपको दो लंबाई दे रखी हैं, 260 और 120 मीटर, दो लंबाई दे रखे हैं, दोनों क्या करेंगे, प्लस करेंगे। ट्रिक दोस्तों आपको याद होगी है, तो ट्रिक आपको याद होगी है, तो आप उसे डायरेक्ट कर देंगे, प्लस करके लिखना है। जितनी भी लंबाई दे रखी है उनको प्लस करके लिखना है, समय से कर देना है डिवाइड। 19 सेकंड दे रखा है तो 19 से कर देंगे डिवाइड। ठीक है दोस्तों, और देखिए मल्टीप्लाई कितना करना है, किलोमीटर पर आवर में दिया गया है ऑप्शन में, तो किलोमीटर पर आवर मतलब 18/5 से आपको मल्टीप्लाई करना होगा। बराबर में क्या लेना है दोस्तों, आपको चाल लेनी है, लेकिन गति आपसे पूछी गई है तो इसकी जगह क्या मान लेंगे, चाल पूछी गई तो x मान लेंगे, चाल आपको निकालनी है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए 260 प्लस 120 कितना हो जाएगा, 260 प्लस 120 हो जाएगा दोस्तों आपका 380 हो जाएगा। डिवाइड करना है आपको 19 से, मल्टीप्लाई 18/5 रखना है, बराबर में कितना रखना है दोस्तों, आपको x ले लेना है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए 19 से काट देंगे, हो जाएगा 19 दूनी 38 और 1 0 20 बारी कट गया। ठीक है दोस्तों, 5 से काट दीजिए, 5 चौके 20 होता है, तो 4 का मल्टीप्लाई करना है 18 से, तो 18 चौके कितना होता है दोस्तों, 18 चौके 72 होता है। 18 चौके कितना होता है, इधर लिख देता हूँ, 72 होता है। तो x बराबर कितना निकल के आया दोस्तों, आपका 72 निकल के आया। तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर 72 किलोमीटर पर आवर। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। आपकी गति क्या होगी, गति होगी 72 किलोमीटर पर आवर की आपकी गति होगी। तो उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन को भी दोस्तों आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।